सोशल मीडिया पर आज नारी शक्ति हैशटैग ट्रेंड हो रहा है। उसकी वजह स्नेहा दुबे हैं, भारत की वो डिप्लोमेट, वो बेटी जिसने पाकिस्तान के प्रोपेगेंडा के यूएनजीए में परखच्चे उड़ा दिए। इमरान खान ने कश्मीर का राग अलापा, भारत के खिलाफ अनाप शनाप आरोप लगाए, जिसका भारत ने अपने जूनियर अफसर स्नेहा दुबे के जरिए ऐसा करारा जवाब दिया कि पाकिस्तान के होश उड़ गए। Resolution of the Jammu and Kashmir dispute in accordance with the relevant United Nations Security Council resolutions and the wishes of the Kashmiri people. By the leader of Pakistan to tarnish the image of this August forum by bringing in matters internal to my country. The BJP government has intensified repression in Kashmir. By these barbaric acts. Not the first time the leader of Pakistan has misused platforms provided by the UN. Reverse its unilateral and illegal measures instituted since 5th August 2019. Divert the world's attention from the sad state of his country where terrorists enjoy free pass. The worst and most pervasive form of Islamophobia now rules India. That Pakistan has an established history and policy of harboring, aiding, and actively supporting terrorists. इमरान खान संयुक्त राष्ट्र में कश्मीर का रोना रोएंगे, ये बात सब जानते थे। पाकिस्तान के लोग भी जानते थे कि उनके वजीर आजम अपनी नाकामी छिपाने के लिए कश्मीर के पीछे जरूर छिपेंगे। लेकिन जो बात अप्रत्याशित थी, जिस बात ने पाकिस्तान को चौंका दिया, दुनिया का ध्यान आकर्षित किया, वो भारत का तत्काल और करारा जवाब। भारत की इस बेटी ने पाकिस्तान के झूठ को तार तार कर दिया। Reply to one more attempt by the leader of Pakistan to tarnish the image of this August forum by bringing in matters internal to my country and going so far as to spew falsehoods on the world stage. जो पाकिस्तान आतंकवाद को सरकार की नीति बना चुका, जो पाकिस्तान आतंकवाद में निवेश करता, उसके प्रधानमंत्री ने जब मानवाधिकार पर भारत को घेरने की हिमाकत की, तो सारी दुनिया के सामने भारत की फर्स्ट सेक्रेटरी स्नेहा दुबे ने अकेले ही उसकी बोलती बंद कर दी। पाकिस्तान डिजायर्स पीस विद इंडिया एज विद ऑल इट्स नेबर्स, बट सस्टेनेबल पीस इन साउथ एशिया इज कंटिंजेंट अपॉन रेजोल्यूशन ऑफ द जम्मू एंड कश्मीर डिस्प्यूट in accordance with the relevant United Nations Security Council resolutions and the wishes of the Kashmiri people. Last February, we reaffirmed the 2003 ceasefire understanding along the line of control. The hope was that it would lead to a rethink of the strategy in Delhi. Sadly, the BJP government has intensified repression in Kashmir and continues to vitiate the environment by these barbaric acts. The onus remains on India to create a conducive environment. This is not the first time the leader of Pakistan has misused platforms provided by the UN to propagate false and malicious propaganda against my country and seeking in vain to divert the world's attention from the sad state of his country. This is not the first time. संयुक्त राष्ट्र में भारत की डिप्लोमेट स्नेहा दुबे के तीखे अंदाज की हर कोई तारीफ कर रहा है। सोशल मीडिया पर उनके लिए नारी शक्ति हैशटैग ट्रेंड हो रहा है। पाकिस्तान का कोई भी नेता हो, तानाशाह से बना राष्ट्रपति हो या सेना की उंगली पकड़कर बना प्रधानमंत्री, कश्मीर के नाम की माला जपना सबकी मजबूरी है। इसीलिए पाकिस्तान कश्मीर पर नए नए झूठ का आविष्कार करता रहता है। लेकिन इमरान खान ठहरे क्रिकेटर, जो इस मामले में पिछले पाकिस्तानी हुक्मरानों से भी गए बीते साबित हो रहे हैं और कश्मीर पर नए इल्जाम गढ़ने में नाकाम साबित हो चुके हैं। We had unveiled a detailed dossier on gross and systematic violations of human rights by the Indian security forces in occupied Jammu and Kashmir. This repression is accompanied by illegal efforts to change the demographic structure of the occupied territory and transform it from a Muslim majority into a Muslim minority. From the sad state of his country, where terrorists enjoy free pass, while the lives of ordinary people, especially those belonging to the minority communities, are turned upside down.
अल्पसंख्यकों और मानवाधिकार की हालत कहाँ खराब है, ये बात किसी से छिपी नहीं है। लेकिन झूठ और फरेब तो पाकिस्तान के डीएनए में है। कश्मीर पर वहाँ सियासतदान अवाम से झूठ बोलते हैं तो डॉलर के लिए पाकिस्तान की सेना अमेरिका को बेवकूफ बनाती है। लेकिन ओसामा बिन लादेन पर पाकिस्तान के रंगे हाथों पकड़े जाने से सारा खेल ही बदल गया है। इसीलिए संयुक्त राष्ट्र में भारत की डिप्लोमेट स्नेहा दुबे ने पाकिस्तान की दुखती रख को पकड़कर ऐसा पलटवार किया कि इमरान खान को भी सालों तक याद रहेगा। We marked the solemn occasion of the 20th anniversary of the 9/11 terror attacks just a few days back. The world has not forgotten that the mastermind behind that dastardly event, Osama bin Laden, got shelter in Pakistan. Pakistan leadership continues to glorify him as a martyr. भारत की बेटियों के ऐसे ही जवाब पहले भी चर्चा बटोर चुके हैं। दो साल पहले जब इमरान ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर हमला किया तो उन्हें आईना दिखाने का काम IFS विदिशा मित्रा ने किया। इससे तीन साल पहले भारत की डिप्लोमेट NM गंभीर ने UN असेंबली में नवाज शरीफ को करारा जवाब दिया था। स्नेहा दुबे ने इसी परंपरा को आगे बढ़ाया और पाकिस्तान को कहीं का नहीं छोड़ा। The entire union territories of Jammu and Kashmir and Ladakh were, are and will always be an integral and inalienable part of India. This includes the areas that are under the illegal occupation of Pakistan. We call upon Pakistan to immediately vacate all areas under its illegal occupation. गोवा में पली बड़ी स्नेहा दुबे 2012 बैच की IFS ऑफिसर है। वो 12 साल की उम्र से ही IFS बनना चाहती थी। 2011 में पहली कोशिश में सिविल सर्विसेज परीक्षा पास करने के बाद उनका पहला अपॉइंटमेंट विदेश मंत्रालय में हुआ। 2014 में उन्हें मैड्रिड में भारतीय दूतावास में भेज दिया गया। फिलहाल वो संयुक्त राष्ट्र में भारत की फर्स्ट सेक्रेटरी है जिनके दो टूक जवाबों ने पाकिस्तान को बगले झांकने को मजबूर कर दिया है। 9/11 की 20वीं बरसी बनाने में लगा हुआ है वहाँ इमरान खान, उस शख्स को जिसने उस पूरे घटना को अंजाम दिया, ओसामा बिन लादेन, उसे वो शहीद कहता है, मार्टियर कहता है। तो ऐसे माहौल में किस प्रकार विश्व माने कि पाकिस्तान आतंक का गढ़ नहीं है। पाकिस्तान दुनिया में अकेला ऐसा देश है जिसे अपनी बेइज्जती का एहसास नहीं होता। इसीलिए अगले साल भी संयुक्त राष्ट्र में वो कश्मीर का राग पूरी बेशर्मी से गाएगा जिसका उसे करारा जवाब दिया जाएगा। न्यूयॉर्क से अंजना ओम कश्यप के साथ आज तक ब्यूरो।